यूपी बिहार में मूसलाधार बारिश का अलर्ट, महाराष्ट्र में ज्यादा बारिश की संभावना, हिमाचल उत्तराखंड में बारिश के आसार, पश्चिमी यूपी में आज बारिश का अलर्ट, पूर्वी यूपी में 19 सितंबर तक तेज बारिश के आसार। यूपी बिहार में मूसलाधार बारिश का अलर्ट, महाराष्ट्र में ज्यादा बारिश की संभावना, हिमाचल उत्तराखंड में बारिश के आसार, पश्चिमी यूपी में आज बारिश का अलर्ट, पूर्वी यूपी में 19 सितंबर तक तेज बारिश के आसार।